तो सबसे पहले लेनी है सेंटर पार्टिंग, उसके बाद रेडियल पार्टिंग फ्रॉम द राइट साइड एंड फ्रॉम द लेफ्ट साइड, और मैं उनको सिक्योर कर रही हूँ विद दिस एलिगेटर क्लिप्स। उसके बाद बैक में से थिन थिन सेक्शंस लेने हैं लाइक अबाउट 1 फिंगर। देन मैं क्रिम्पिंग के लिए ये माइक्रो क्रिम्पर यूज़ कर रही हूँ फ्रॉम एलन ट्रॉमन, और मैं इसका टेम्परेचर 200 पर सेट कर रही हूँ। आप हेयर के अकॉर्डिंग इसको सेट करेंगे। देन जो हमने सेक्शन लिया था उसको 2 पार्ट में डिवाइड करना है और फिर उसको क्रिम्पिंग करना स्टार्ट करना है फ्रॉम रूट्स टिल द एंड, और मेक श्योर आप ज़्यादा टाइटली उसको प्रेस ना करो, बिकॉज अदरवाइज हेयर बहुत फ्रीजी हो जाएंगे और हेयर स्टाइलिंग में बहुत प्रॉब्लम होगी। हेयर क्रिम्पिंग पार्ट है हेयर प्रेपिंग का बिफोर एनी हेयर स्टाइलिंग फॉर बेसिक टू एडवांस। डू नॉट प्रेस इट टू हार्ड लाइक दिस इज नॉट अ गुड वे टू डू अ क्रिम्पिंग। बहुत लाइट हैंड से करनी है और बहुत फास्ट फास्ट करनी है। ये हेयर को वॉल्यूम देगा, हेयर में टेक्सचर देगा, और हेयर स्टाइलिंग जो भी आप क्रिएट करेंगे एडवांस में फिर उसमें बहुत हेल्प करते हैं, एंड देन वी कैन क्रिएट एनी हेयर स्टाइलिंग वेरी इजली। हेयर क्रिम्पिंग एक पार्ट है हेयर प्रेपिंग का, सो मेक श्योर आप किसी भी हेयर स्टाइल बनाने से पहले इसको करें और वॉल्यूम, एंड देन बस रिपीट दिस प्रोसेस। मैं इसको अब 3 सेक्शन में डिवाइड कर रही हूँ और क्रिम्पिंग कर रही हूँ फ्रॉम रूट्स टिल द एंड, लाइक यू कैन सी। अब मैं एक बॉक्स सेक्शन निकाल रही हूँ फ्रॉम द फ्रंट एंड सिक्योरिंग इट। उसके बाद राइट साइड से भी मैं 1 फिंगर सेक्शंस ले रही हूँ जैसे कि मैंने बैक साइड के लिए लिए थे, और फिर उसी प्रोसीजर को सेम रिपीट करना है रूट्स टिल द एंड। और अगर आपको फ्रंट में से वॉल्यूम चाहिए तो आपको रूट्स पे से अपवर्ड मोशन में उसको क्रिम करते हुए जाना है ताकि वॉल्यूम मिले रूट्स पर, and then repeat the same process on the left side also. बॉक्स सेक्शन के लिए आपको पीछे से क्रिम करना है एंड वही सेम प्रोसेस करना है जो हमने लेफ्ट साइड पे किया, राइट साइड पे किया और बैक साइड पर किया है। बस हमारी स्टैंडिंग पोजीशन चेंज है और प्रोसीजर वही सेम है। Look at the volume and texture of hair now.